रोम रोम भाइयों, आज हम आ गए हैं ओखला बर्ड सेंचुरी रनिंग करने। और वैसे तो रोज़ आते हैं सुबह 4:30 बजे तक, पर आज हम आ गए थोड़ा सा लेट क्योंकि मेरी आँख नहीं खुली और 5:30 बजे आ गए थे हम। तो मतलब यार बहुत सही है यहाँ पे। अगर किसी को कोई मतलब रनिंग करना चाहता है, कैसी भी प्रैक्टिस करना चाहता है, भाई आप यहाँ पर आ जाओ। क्योंकि बाहर रनिंग करने से अच्छा आप यहाँ पे रनिंग करो, क्योंकि एक तो एनवायरनमेंट बहुत अच्छा है, बर्ड्स, और मतलब आदमी सुख शांति से रनिंग कर सकता है और अपना वर्कआउट कर सकता है। बाकी आपको एक बार मैं व्यू दिखाता हूँ और फिर बताना जगह अच्छी है या नहीं है। एक बार आप व्यू देखो। नहीं मतलब क्या ही कहूँ इस व्यू के लिए मैं। आगे और भी सारे यहाँ पे भाई नेवला अभी अंदर गया भाई। और मतलब यहाँ सब है, जानवर, बर्ड्स, और देखो ये बैनर लगे हुए हैं, सब बहुत सारी बर्ड्स है भाई यहाँ पे, और मतलब सब है। और इतना बढ़िया रास्ता है भाई। एक बात बोलूँ, इस रास्ते पे कौन नहीं रनिंग करना चाहेगा। मतलब इतनी सुबह और क्या व्यू आ रहा है भाई। आगे जाके तो और भी अच्छे अच्छे व्यूज़ हैं। और मतलब सुबह सुबह अगर किसी को सच में रनिंग करनी है ना, तो भाई आप यहाँ पर आओ। इसके अलावा तो कोई जगह मुझे सही लगती भी ना है, क्योंकि एक तो व्यू, ऊपर से एनवायरनमेंट इतना बढ़िया, और मन भी करता है फिर यहाँ पे अकेले वर्कआउट करने का, ना कोई डिस्टरबेंस। और ये अंकल आ रहे हैं, कैसे घूर रहे मुझे। और मतलब सही है, पेड़ वेड़ कैसे घूर रहा था। तो गाइज मैं तो यहाँ पे रोज़ 1-1.5 घंटा वर्कआउट करता हूँ, फिर जाता हूँ। बाकी देखो लोग बहुत कम है इधर, बहुत कम लोगों को पता है यहाँ पे ऐसे ऐसे ये सब है। बाकी मैं तो आता रहता हूँ पापा के साथ, तो मुझे पता चला। ये पापा नहीं बताया था मुझे कि यहाँ पे ऐसे आते। पापा, ये 3 किलोमीटर का ट्रैक है पूरा। 3 किलोमीटर के ट्रैक को आना जाना बैठ जाता है 6 किलोमीटर, और भाई का जान निकल जाते सिर्फ पैदल चलने में। देखो ये कितना प्यारा बर्ड भी है यहाँ पे एक। बड़ी दिख रही है आपको। मतलब यार नेचुरल एनवायरनमेंट है पूरा, प्रॉपर नेचुरल। और चलो बैठ जाते थोड़ी देर। मतलब बहुत सही है यार। यहाँ पे मकड़ी के जाले हैं बहुत सारे, बस मुझे उनका डर है। जहाँ देखो मकड़ी के जाले, मकड़ी के जाले पैरों में लग जाते हैं यार। और बाकी तुम्हारा भाई है तो शेर ही। 6 किलोमीटर उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। बस अब वेट गेन हो गया थोड़ा सा जिम की वजह से, तो थोड़ा ईजी नहीं होता रनिंग करना मेरे लिए। पहले भाई जब मैं रनिंग करता था, जब मैं डिस्ट्रिक्ट लेवल और स्टेट लेवल तक रनिंग करके आया था, तो तब मेरा बॉडी वेट था 48। और आज से 2-3 साल पहले पुरानी बात है। और अब बॉडी वेट हो गया मेरा 75 या 75 चल रहा है अभी। 75-76 के बीच में रहता, पर अभी 75 चल रहा है, क्योंकि अभी मैंने प्रॉपर डाइट वगैरह स्टार्ट नहीं करी। और भाई नेवला, कितना बड़ा नेवला भाई यार। यहाँ पे मुझे बस नेवलों और सांप से डर लगता है। बाकी पापा भी आ गए हैं। और व्यू देखो यार, क्या व्यू है। फोटो ले लूँ इसका मैं। और पीछे पीछे पापा आ रहे हैं, तो हम चलते हैं, क्योंकि पापा, ओ ये रहा, ओ भाई आ गया, ओ वो जा रहा। भाई इनमें सांप से ज़्यादा जहर होता है, काट लेना तो हालत ख़राब हो जाती है। बाकी आपका भाई बड़ा हार्ड वर्किंग है, नहीं तो कौन ही सुबह उठ के इतना रनिंग करने आता है और रात को लेट। देख एक बात बताता हूँ, चाहे मैं कितनी लेट सो जाऊँ, कितनी ही लेट सो जाऊँ, 1 बजे 2 बजे 3 कितनी, लेकिन मेरी आँख खुल जाती है 5 बजे। उससे पहले नहीं खुलती, लेकिन 5 बजे मेरी आँख करेक्ट खुल जाती है। और अपना वही डेली रूटीन स्टार्ट कर देता हूँ। बाकी यार मैं तो रेकमेंड करूँगा आप सब भी आया करो यहाँ पे। फ्रेश एयर मिलती है, एनवायरनमेंट अच्छा है, मज़ा भी आता है। यार दोस्तों के साथ आओ तो और मज़ा आएगा, क्योंकि कंपनी मिल जाती है ना फिर दौड़ने के लिए। अकेले अकेले आदमी बोर हो जाता है। मेरे साथ तो पापा है, इसलिए मुझे पापा के साथ आना पड़ता है। प्लस मैं अभी कार सीख रहा हूँ चलानी, तो वहाँ से घर से यहाँ तक पापा मुझे कार दे देते सिखाने को, और मैं गाड़ी चला के आ जाता हूँ। बाकी फिर चला के ही जाता हूँ, लेकिन बीच में मुझे वर्कआउट करना पड़ता है उनके साथ।
तो अभी ये वीडियो यहीं पे एंड कर देते हैं, घर जाके फिर आपको दिखाता हूँ क्या होता है। और हाँ, आज हम निकालेंगे अपनी यामा RX 100 को, और बहुत धूल खा रही थी और मुझे उसकी हालत भी सही नहीं लग रही थी, तो एक बार स्टार्ट करके देख लेते हैं, बाकी फिर बाद में उसको रिस्टोर कराएंगे तो पूरा प्रॉपर ब्लॉग देंगे। बाकी आपको घर जाके दिखाता हूँ। भाई आ गए हैं उधर से और पसीने भी आ गए, थक गए बिल्कुल। अब कुछ खाएंगे पिएंगे, फिर नहाकर चलेंगे यामा को निकालने और थोड़ी सी साफ़ करेंगे। बाकी जब रिस्टोर करेंगे तो अच्छे से बॉडी पूरा उसका वॉश करवा देंगे। और अभी मैं थक गया हूँ, थोड़ा लेट हुआ, तो मिलते हैं फिर अभी थोड़ी देर। तो राम राम भाइयों, आज हमारे साथ है हमारी RX 100, जिसकी वजह से मैं पूरे एरिया में फेमस हूँ, क्योंकि मेरे अलावा किसी पे ये बाइक नहीं है, जिस पे है उसकी हालत ख़राब है। तो ये है मेरी फर्स्ट बाइक जिससे मैंने अपनी बाइक को चलाना सीखा था। और मतलब हर एक टीनेजर का ड्रीम होता है इस बाइक को अपने घर में रखना, बेशक से चलाए ना उसे, पर ड्रीम होता ही है, क्योंकि भाई ओल्ड इज़ गोल्ड वाली फीलिंग है। अब तो पुरानी 98 मॉडल है, PV नंबर है, पंजाब नंबर है, जिगरा देख लो, पंजाब नंबर की बाइक को मैं दिल्ली में, नोएडा में चला रहा हूँ, नोएडा NCR। इतना तो चलता तेरे वहाँ तुम्हारे भाई का। और बाकी ये है 98 मॉडल, और ये पापा ने ली थी, बहुत पहले ली थी। तो फिर पापा थोड़े हो गए ना, एजड हो गए, ज़्यादा एजड नहीं हुए पर थोड़े से हो गए, तो स्कूटी पे आ गया। फिर मैंने चोरी छुपे इससे सीखा। अपने पहली बार जब मैंने बाइक चलानी सीखी थी तो मुझे अब भी याद है, दिवाली का दिन था और सुबह जब पापा मम्मा जो मामा के घर गए थे, तो तब मैंने चोरी छुपे बाइक निकाली थी और कुछ नहीं पता था इसका। फिर मैंने एक हफ्ते चोरी छुपे चलाई, और मतलब एक होता है ना अटैचमेंट, भाई इस बाइक से मुझे बहुत अच्छा अटैचमेंट। 2-2.5 साल मैंने कंटिन्यू ये बाइक चलाई, और पूरे एरिया में सब मुझे RX 100 वाला क्रिश के नाम से ज़्यादा जानते हैं। जो भी मतलब पूछे ना कौन सा क्रिश, तो RX 100 वाला, मतलब इतना फेमस कर दिया इस बाइक ने मुझे। बाकी मैं आपको आज इसकी मॉडिफिकेशन बताता हूँ, जो पापा ने करवाई थी मैंने नहीं कराई थी। मैं पहले बता रहा हूँ, मेरे पापा मेरे से ज़्यादा शौकीन है इन सब चीज़ों की, जब भी हमारे पास आज इतना सब कुछ है। तो पहली चीज़ जो इसमें डल रहे हैं वो है पलाटी के अलॉय व्हील। पलाटी के पराडो है, हाँ, इसमें डल रहे पराडो के, पलाटी तो गाड़ी में आता है, पराडो के अलॉय व्हील डल रहे हैं इसमें। और दूसरी चीज़ जो पापा को ज़्यादा ही पसंद है वो है देशभक्ति। तो पापा ने इसके ऊपर झंडा बनवा रखा है, जो अभी थोड़ा सा ख़राब हो रहा है, करवाएंगे इसको भी, टाइम नहीं मिल रहा, ये तो मैं कब का करवा देता। बाकी मैंने इसमें जो मेन चीज़ करवाए थे जिससे इसकी लुक और बढ़ी थी, पापा ने मुझे इसके ऊपर बहुत गाली दी थी, बहुत ज़्यादा, क्योंकि पापा को बहुत पसंद थे इसके गोल गोल इंडिकेटर, और मुझे इसकी पसंद थी नेकेड लुक, बिल्कुल कहते हैं रॉ वो। तो मैंने उसके पीछे वाले इंडिकेटर हटवा दिए थे, और इसके ऊपर भाई मुझे बहुत डांट थी, बहुत ज़्यादा। और ये जो बाइक है ना, इसको हम पॉकेट रॉकेट बोलते हैं, क्योंकि इतना इसका पावरफुल इंजन नहीं है, मतलब इतना हम देखते हैं, पर इसका जो बॉडी वेट है वो बहुत ज़्यादा कम है। अभी मैं बुलेट चलाता हूँ, तो जब मैं इस पर बैठा ना, तो भाई मुझे ये लग रहा था कि ये बड़ी लो ग्राउंड क्लियरेंस की कोई चीज़ है, चल ही नहीं रही मेरे पे, ऐसा होगा तो बिल्कुल मुड़ गया था। अभी भी देखना आप, तो इसका जो बॉडी वेट है उसके हिसाब से इसका इंजन बहुत पावरफुल है, गोली होती है ये, गोली। इसका पिकअप देखना भाई, ये लगा लो जो नया बंदा होगा ना, स्प्लेंडर चलाने वाला, पल्सर चलाने वाला, अगर इस पर बैठ गया और हल्की सी भी तेज़ थ्रॉटल कर दी ना, तो ये बाइक आगे सूझ जाएगी। और बाकी आप इसको देखो, ये कितनी छोटी सी बाइक है, पर इंजन बहुत टेढ़ा है इसका, बहुत ज़्यादा टेढ़ा। अभी आप देखो, मेरे साइज़ के हिसाब से थोड़ी सी छोटी है, मतलब वैसे तो मैं इसको बहुत अच्छा लगता हूँ, मुझे पता है मैं अपनी तारीफ कुछ ज़्यादा ही कर देता हूँ, पर ये बाइक कसम से गजब है। जिसको इससे प्यार हो गया ना, वो किसी और बाइक पे बैठने को पसंद ही नहीं करता। गोली है गोली। आज के टाइम पे ना पुलिस वाले इसकी आवाज़ सुन के अपने कान खड़े कर लेते हैं, भाई RX 100 आ गया। और इस बाइक के साथ मेरे बहुत सारे इंसिडेंट भी हुए हैं, बहुत सारे, बहुत ज़्यादा सारे। तो मतलब सारे उल्टे काम जो मैंने स्टार्ट करे थे ना, वो इसी से करे। उल्टे काम ये नहीं डकैती वकैती, वो नहीं, सीधा वाला है भाई। मी इनोसेंट, मी वेरी इनोसेंट। तो ये बाइक एक तरीके से पुलिस के लिए आई कैचर है, और इस पर अगर कोई बैठ गया ना भाई,
तो मतलब इसकी आवाज़ तो ऐसी है। सबसे बड़ी चीज़ इसकी मैं बताता हूँ आपको, सबसे बड़ी चीज़ इसकी ये है कि इसकी आवाज़ तो है जैसे कितनी बड़ी स्पोर्ट्स बाइक आ रही है, मतलब इतनी तेज़ आवाज़ है इसकी, लाउड है बहुत। अभी सर्विस नहीं कराई हमने इसकी तो थोड़ा सा कम लगेगी, लेकिन जब ये साइड से निकलती है ना, कोई इसको देखता है तो मतलब ये सोचता है अरे आवाज़ तो इतनी ज़्यादा बड़ी थी और बाइक इतनी पिद्दी सी। दूसरी तीसरी चीज़ जो मैंने इसमें लगवाई थी वो थे हॉर्न। बाई गॉड ये हॉर्न जो क्रेटा में होते हैं ना टॉ टॉ वाले, वो वाले हॉर्न है इसमें। ये मैंने 2 लगवाए हैं और सच बताऊँ जब ये बजते हैं ना तो गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ कम हो जाती है, इतने तेज़ हॉर्न है इसके। बाकी मैंने इसमें LED डलवाई, हेलोजन हटवा दी। अभी इस पर कोई रैप PPF कुछ नहीं करवाया। अब अगर आप कमेंट करोगे तो मैं इसको भी स्मोक करवा दूंगा और इसको भी। और इंडिकेटर्स तो मुझे आगे के ऐसे ही पसंद है, मैं हटवाऊँगा नहीं। बाकी कुछ माइनर चीज़ें होती हैं जो बाइक को सुंदर बनाती है, स्टिकर वगैरह, लोगो, और जैसे कुछ चीज़ें हैं जैसे ये रस्ट खा रहा है ज़्यादा, तो यहाँ पर स्क्रैच, मतलब बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वो सब करवाएंगे। पर पहले आप अपना सपोर्ट दिखाओ, फिर हम काम करवाएंगे। और बहुत से लोग मुझसे पूछेंगे कि मैंने ये धागा क्यों बांधा हुआ है, तो भाई इस बाइक को लगती है बहुत ज़्यादा नज़र। जो भी देखता है ना वो ये कहता है भाई बेच दो बाइक, मुझे चाहिए भाई, मुझे चाहिए भाई, मुझे चाहिए। तो नज़र की वजह से मैंने वो धागे बांधे हैं, एक आगे एक पीछे। पीछे वाला गिर गया यार पीछे, तो अभी तो आगे वाला ही है। इससे थोड़ा बताया था ना मैंने आपको कि मैं बहुत अटैच हूँ इससे, तो नज़र के लिए भी धागा बनवाया इसके लिए। जैसे मैं पहनता हूँ ऐसे मेरी बाइक पहनती है, कर दी। तो भाई इसको स्टार्ट कर रहे हैं और अब आप खुद इसका रिएक्शन देखना। मतलब बाइक के हिसाब से इसकी आवाज़ बहुत तेज़ है और हॉर्न भी सुनेंगे आपको पहले। बहुत ज़्यादा फेवरेट है स्कूटी है, अभी सर्विस नहीं है इसकी। और अभी आपको उसका हॉर्न सुनाते हैं, उसका हॉर्न सुनना। फुल क्रेटा वाली वाइब आती है इसके हॉर्न से, तो सुन लिया, फुल क्रेटा वाली वाइब आती है इसके हॉर्न से। और अब आप हॉर्न फिर भी एक बार वापस सुना, मतलब जैसा एक कार का हॉर्न होता है ना, मैंने वैसे डलवा रखा है इसमें। और सच बोलूँ तो 100 सीसी का इंजन है इसमें, 100 सीसी, स्कूटी से भी कम होता है। आजकल की स्कूटी में भी 115-125 आता है, इसमें 100 सीसी है। लेकिन बाय गॉड बुलेट को पीछे कर सकती है ये हमारी RX, ये है हमारी RX द लेजेंड। ये बाइक अब डिसकंटिन्यू कर दी है कंपनी ने, बना दी, पहले ही कर दी थी क्योंकि इसकी पावर और इसके बॉडी वेट की वजह से इसको चोर और डाकू वगैरह यूज़ करने लगे थे, चोरी चकारी करने में। लोगों की चैन स्नैचिंग, जैसे अब पल्सर होती है ना यूज़, वैसे उस टाइम पे RX 100 होती थी। तो इसको कंपनी ने तभी डिसकंटिन्यू कर दिया और ये बहुत बड़ी दुख की बात है हमारे लिए, क्योंकि ये सीरीज़ ना कभी आई ना कभी आएगी। और ये बाइक अपने आप में एक लेजेंड है, सच में लेजेंड। इसकी जैसी बाइक कभी बनी नहीं सकती, ना कभी बनी। आज भी इसके लाख रुपए लग चुके हैं इस छोटी सी बाइक में। तो अभी हम थोड़े से सिनेमैटिक शूट करते हैं, फिर आप उन सबको एंजॉय करना।
तो भाई आ गए हैं घर और बहुत गर्मी में यार व्लॉग शूट करा, तो अब मैं इस व्लॉग को यहीं एंड कर रहा हूँ। बाकी आप सब सपोर्ट करना और देखना यार, थोड़ा सपोर्ट तो देखो चाहिए होता है। बाकी मैं रोज़ व्लॉग और शॉर्ट्स वगैरह डालता रहूँगा, आप बने रहो इस चैनल पे क्योंकि आगे जाके बहुत कुछ एंटरटेनिंग आ रहा है।